गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, जय श्री राम। फ्रेंड्स, हमारी जो शॉर्ट्स वीडियो हमने कल डाली थी स्विच रिपेयरिंग की, इसकी वीडियो हमने फुल अपलोड कर दी है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो आप पूरी ज़रूर देखिएगा और सपोर्ट कीजिएगा। फ्रेंड्स, इसमें हमने स्विच में एक छोटी सी जुगाड़ की है। कस्टमर हमारा चाह रहा था कि उसके पैसे बचे, तो हमने इसमें स्विच इसका चेंज नहीं किया है। इसमें एक छोटी सी जुगाड़ करके इसको स्विच को हमने पूरा सही कर दिया। उसका सिर्फ हॉर्न काम नहीं कर रहा था, जिसकी वजह से स्विच चेंज करना पड़ सकता था, लेकिन उसमें छोटी सी जुगाड़ से वो सही हो गया। फ्रेंड्स, वीडियो एंड तक देखना कैसे हमने किया है। अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी लगे तो हमारे चैनल को फॉलो ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स, और सपोर्ट कीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स। Is not available at present. Please leave your message after the beep. I just wanted to let you know that I miss you. नहीं, अब तो चले वो।